सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल स्टेनो हिंदी डिक्टेशन को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। स्टार्ट। कार उन चीजों में से एक है जिनके बारे में हम सपने देखते हैं और आने वाले लंबे जीवन के लिए उसे सहेज कर रखते हैं। आज के समय में करियर में हमारी बहुत सारी महत्वाकांक्षाएं होती हैं। हमारी बढ़ती हुई सैलरी, जल्द मिलने वाले वित्तीय विकल्पों के चलते हमारे लिए आज कार खरीदना बेहद आसान भी हो गया है। पैराग्राफ। हालांकि कार की मेंटेनेंस पर आने वाला खर्च कम नहीं होता। बेहतर होगा कि ऐसे में आप अपनी कार का इंश्योरेंस लेते वक्त सर्वोत्तम पॉलिसी ही लें। ज्यादा से ज्यादा सुविधाएं प्रदान करने वाला बीमा ही लें, क्योंकि यह आपकी कार पर होने वाले मेंटेनेंस को कम कर सकती है। कार का बीमा करवाते वक्त सबसे पहले यह देखा जाएगा कि आपके पास कौन सी कार है, फिर आप कहाँ रहते हैं और आप अपनी कार किस प्रकार के जोखिम का सामना कर सकती है। पैराग्राफ। साधारण पॉलिसी में इंश्योरेंस कंपनियां इंजन को कवर नहीं करती हैं, यानी अगर इंजन में कोई डैमेज होता है तो उसका कोई क्लेम तब तक नहीं देती जब तक एक बड़ी दुर्घटना में इंजन क्षतिग्रस्त ना हुआ हो। नई प्रीमियम कारों की बात करें तो ऑडी और बीएमडब्ल्यू ही नहीं बल्कि अन्य कारें जिनकी कीमत 15 लाख से ज्यादा है, उनके इंजन बहुत नीचे लगे हुए होते हैं। इसकी वजह से इंजन के क्षतिग्रस्त होने की आशंका ज्यादा रहती है। पैराग्राफ। नई कारों के लिए विकल्प बम्पर टू बम्पर जरूर चुनना चाहिए। इस पर जीरो डेप्रिसिएशन होता है। अगर आप इस विकल्प को चुनते हैं तो प्लास्टिक पार्ट
टायर, ट्यूब, फाइबर और कांच के पार्ट का आपको 100% भुगतान मिलेगा। ज़्यादातर कंपनियां जीरो डेप्रिसिएशन एड ऑन को 3 साल तक पुराने कार पर ही देती हैं, कुछ 5 साल तक भी देती हैं। इनकी कीमत बेस प्रीमियम की 10 से 15% होती है। पैराग्राफ। कार चलाते वक्त इस बात का अंदाजा कतई नहीं लगा सकते हैं कि कब कोई खराबी आ जाए। दुर्घटना होने पर आपके सामने कई प्रकार की कई परेशानियां आ सकती हैं। उनसे बचने के लिए आप इस विकल्प को चुन सकते हैं। इस विकल्प को लेने पर साल के 365 दिन 24 घंटे में कभी भी अगर कोई दुर्घटना होती है तो रोड साइड असिस्टेंस आप तक खुद पहुंचेगा। इसमें तकनीकी सलाहकार आपके पास जल्द से जल्द पहुंचते हैं। इस विकल्प की कीमत 500 रुपये होती है। पैराग्राफ। अगर आप ऐसी जगह पर रहते हैं जहां चोरियां बहुत होती हैं तो आपको रिटर्न टू इनवॉइस एड ऑन जरूर लेना चाहिए। इसके अंतर्गत बीमा कंपनी शोरूम में नई कार की कीमत से 5% कम का इंश्योरेंस कवर देती हैं। इसमें रजिस्ट्रेशन चार्ज आदि नहीं जोड़ा जाता है। अगर आप इंश्योरेंस के इस फीचर को लेते हैं तो बड़ी दुर्घटना या फिर चोरी होने पर आपको शोरूम कीमत से 5% कम पैसा मिलता है। इसका प्रीमियम बेस प्रीमियम का 10% होता है। पैराग्राफ। एनसीबी प्रोटेक्शन। अगर आप पूरे साल तक कोई क्लेम नहीं लेते हैं तो अगले साल के लिए
पॉलिसी रिन्यूअल करवाने पर नो क्लेम बोनस मिलता है। खास बात यह है कि यह कार पर निर्भर नहीं है, यह चलाने वाले पर निर्भर होता है। अगर आप नई कार लेते हैं तो नो क्लेम बोनस की छूट आपको उसके बीमा पर भी मिलती है। हालांकि अगर आप एक बार भी क्लेम करते हैं तो एनसीवी शून्य हो जाता है, यानी आप इस एड ऑन को लेकर अपने प्रीमियम में छूट प्राप्त कर सकते हैं। इसकी कीमत बेस प्रीमियम का 15% होता है। स्टॉप। दोस्तों, डिक्टेशन की प्रैक्टिस लगातार करते रहिए जिससे आप अपनी टाइपिंग की स्पीड को बढ़ा सकें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी और आप अपनी प्रैक्टिस जारी रख सकेंगे। थैंक यू सो मच।